एक गरीब पहलवान दिन भर की मेहनत के बाद कपड़े सुखा रहा था। तभी गांव में अफरा तफरी मच गई। एक विशाल क्रोधित मुर्गा गांव में घुस आया और तांडव करने लगा। पहलवान तुरंत बाहर आया और बहादुरी से उसका सामना किया। दोनों के बीच जोरदार लड़ाई हुई, लेकिन अपनी ताकत और हिम्मत से पहलवान ने मुर्गे को काबू में कर लिया। रस्सी से बांधकर जब वो मुर्गे को गांव में लाया तो लोग तालियां बजाकर उसकी वीरता का सम्मान करने लगे।